ए कायनात, इंसान तो मरे पड़े, रूहें बेहोश, रूह नहीं मरती, रूह शिफ्ट होती है, बदन मरता है, लेकिन जब क़यामत का धमाका होगा रूहें बेहोश, जिस्म पारा पारा। सुनो, मैं हूं जिसने दुनिया को बनाया और मैंने ही मिटाया और मैं ही जिंदा करूंगा। अल्लाहु अंबतकुम मिनल अर्द नबाता, तुम्हें अल्लाह ने ज़मीन